Hello, my dear students. Welcome you all to this new journey of CS Executive. First of all, hearty congratulations to all those who have come out with flying colors in your CSEET exams. And also good luck to those who are reappearing this paper of CS Executive. CS Executive Paper 4 Tax Laws. Okay, now when we speak of this particular subject, tax laws, okay? The main important point, the main important focus of this particular subject is on the various taxes which are collected by the government. Tax, okay? This is a very, very common word that we have heard. But till now, till the entire, in the entire curriculum that we have studied till now, we have never come across this subject called tax. So, all the very best. And let us learn this particular subject, this very, very, very interesting subject. Okay, tax laws. Now, what do you mean by tax? Tax is a compulsory financial charge which is collected by government from the common man, from the Aam Aadmi of the country. Okay, so it is collected in the form of money. Paise ke form mein collect kiya jata hai by the government from the local people, general public of the country. अब ऐसे क्या नौबत आ गई कि government को अपने से tax collect करना पड़ा. Why does the government have to collect tax from the public? Okay, let us understand. We want to flaunt high tall skyscrapers, right? We want to live into tall skyscrapers. We want smooth roads to ride upon, drive upon. We want highways, flyovers, bridges, so that we can save on our time. Hamein regular water supply chahiye taki apna domestic life disturb na ho. We want cheaper and fine modes of transport and travel. Now, responsibility of provision of all these services to the people of the country is that of the government of India. Aur government ko ye services provide karne ke liye, apne government of India ko ye services provide karne ke liye, lagta hai finance. Lagta hai financial resources. These financial resources are collected by way of tax. Matlab government apne praja se tax collect karti hai. और ये कलेक्ट किया हुआ टैक्स अपने प्रजा के हित के लिए इस्तेमाल करती है. सो गवर्नमेंट यूजेस दिस टैक्स, द मनी कलेक्टेड फ्रॉम दिस टैक्सेस टू बिल्ड दिस नेशन इनटू अ ड्रीम लविंग नेशन. सपनों का भारत जो हम कहते हैं ना, अपने भारत को हर किसी के सपनों का भारत बनाने के लिए, टू एक्सपेक्ट द एक्सपेक्टेशंस ऑफ ऑल द पीपल ऑफ इंडिया, फॉर द पीपल ऑफ इंडिया, right? And by the people of India, kahin na kahin, directly, indirectly, by way of taxes collected from the people, right? So, this is the main reason why taxes are collected. Every transaction is scrutinized, understood in a well-defined manner by the government of India, and thereby taxes collected. Now, before going ahead, okay, humne kya dekha? Tax ka matlab kya hai? Right? Humne dekha tax kyun collect kiya jata hai? अब हम देखेंगे आगे टाइप्स ऑफ टैक्सेस. व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ टैक्सेस? ओके, सो टैक्स क्या है? चलो विद मी वंस अगेन. फाइनेंशियल चार्ज कलेक्टेड बाय गवर्नमेंट फ्रॉम द पब्लिक ऑफ द इंडिया. व्हाई? फॉर द पब्लिक ऑफ इंडिया, टू प्रोवाइड देम विद सेफ्टी इन फॉर्म ऑफ डिफेंस, टू प्रोवाइड देम इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज. ओके, यस, व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ टैक्सेस? आगे देखेंगे. देयर आर टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ टैक्सेस, डायरेक्ट टैक्स एंड इनडायरेक्ट टैक्सेस. नाउ what is direct tax? What is indirect? Now, if we see the word direct and indirect, what does the word direct mean? Two parties dealing directly with each other. What is meant by indirectly dealing? There are two parties. There's a mediator. Okay, mediator bhaiya, dono parties ek dusre ke saath deal kar rahi hai. This is nothing but indirect. The meaning of the word indirect. In the same way, is direct tax and indirect tax. Direct tax means what? Suppose, let me give you a example of a very common, you know, general everyday life rather. Okay, agar just recall the day jab aaj is din aapka CSEET ka result aaya, and imagine, I'm sure many of you must have even scored 180 marks. Socho aapki khushi jiski koi seema nahi hai, wo 180 marks aapke CSEET ke result ko dekh ke, you are happily aapne wo result uthaya aur daudte daudte aap apne papa ke paas gaye, kehte ki papa देखो आखिर मैंने आपका सपना पूरा कर दिया, आखिर मैं CSEET में मैंने 180 मार्क्स स्कोर कर ही लिए.
ओके सो इसमें क्या हुआ दैट यू आर कम्युनिकेटिंग डायरेक्टली विथ योर फादर. ओके देयर इज नो मीडिएटर. अब सिचुएशन को थोड़ा सा रिवर्स करते हैं. सोचो अगर आपको किसी पार्टी में जाना है और उस पार्टी के लिए पापा से परमिशन चाहिए तो क्या इसी एंथुजियाज्म के साथ दौड़ते दौड़ते आप अपने पापा के पास जाएंगे? बिल्कुल नहीं. आप दौड़ते दौड़ते जाएंगे जरूर पर पहले जाएंगे मम्मी के पास. मम्मी को पटाएंगे और मम्मी के हाँ बोलते ही बोलेंगे कि अब आप पटाइएगा पापा. राइट सो दैट मीन्स परमिशन इज गोइंग टू बी ग्रांटेड बाय योर फादर टू यू बट वाया अ mediator. So this via journey is nothing but the indirect tax journey. Let me give you a small example. Say there is Mr. X. Mr. X ने 100 rupees कमाया. इस 100 rupees पे जब government directly tax लेती है तो उसे कहा जाता है direct tax. अब indirect tax. What is indirect tax? Say Mr. X. Okay, again. Mr. X approaches a mediator. Okay, वो किसी दुकान में जाते हैं. He wants to buy a particular product. Okay? वो शॉप में जाते हैं and he give, you know, and he asks for that particular product. Shopkeeper क्या करता है? वो product निकालता है, साथ में साथ bill देता है. अब उस bill में लिखा क्या होता है? अब bill उस bill में लिखा है rupees 100 for so and so product plus add taxes say rupees 20. ऐसे करके वो बिल का अमाउंट बनाता है 120. मिस्टर एक्स क्या करता है अपने जेब से 120 रुपए निकाल के शॉपकीपर को दे देता है और प्रोडक्ट लेके चला जाता है. शॉपकीपर क्या करता है 100 रुपए अपने जेब में 20 रुपए गवर्नमेंट को. मतलब अपने से गवर्नमेंट ने 20 रुपए वसूल किए बट क्या अपने से डायरेक्टली किए? जी नहीं. वाया अपने से जो टैक्स कलेक्ट किया जाता है उसे कहा जाता है इनडायरेक्ट टैक्स. उसे क्या कहा जाता है? Indirect tax. Now, these tax compliances, you know, meeting all these requirements of the tax, you know, paying taxes on the time, this is all not only a tedious job, but it's also very, very, very time consuming. As a company secretary, you have to shoulder the responsibility of, you know, making all these tax compliances on regularly, on the due date basis. You cannot afford to make any delays in this particular compliances, right? So, in order to make you well-versed and acquainted with this subject, CS Executive has paper 4 in the form of tax laws, which is of 100 marks, okay? This is entirely an MCQ-based pattern, which has, and these MCQs also have negative marking, okay? एक गलत जवाब विल कॉस्ट यू 0.25 मार्क्स. चार गलत जवाब से अपना एक मार्क कट हो जाएगा. ओके यस सो दिस इज ऑल अबाउट द पेपर पैटर्न राइट. अब देखते हैं कि सीएस एग्जीक्यूटिव के 100 मार्क्स में किस सब्जेक्ट को कितना डायरेक्ट को कितना मार्क्स मार्किंग है और इनडायरेक्ट टैक्सेस को कितना मार्किंग है. डायरेक्ट टैक्सेशन इज ऑफ 50 मार्क्स एंड इनडायरेक्ट टैक्सेशन ऑफ is of 50 marks. Direct tax में आता है income tax and international tax. Old syllabus में international tax में भी सवाल पूछे जाते थे because old syllabus में direct taxes was for 70 marks and indirect tax was for 30 marks. But अब old syllabus is no more into action. उसका last attempt भी हो चुका है. तो इससे आगे हमें सिर्फ और सिर्फ income tax include किया जाएगा direct taxes में जो कि होगा 50 marks का and indirect taxes में होगा GST and customs. Now income tax will be of 50 marks. International taxation is covered now further in your CS professional. Goods and service tax comprises of 45 marks and that customs is of 5 marks. Dono milake 50 MCQs and 50 marks. So this is all about the major paper pattern of your CS executive exam. Ab ye to theek hai. हमने paper pattern समझ लिया, paper में क्या आएगा समझ लिया, basic समझ लिया, tax क्या होता है. ओके किस प्रकार के टैक्सेस होते हैं. अब लेट्स कम टू द मेन पॉइंट कि हम एक्चुअली क्या करेंगे, हम किस प्रकार से इस सब्जेक्ट का पढ़ाई करेंगे. अंडरस्टैंड माय डियर स्टूडेंट्स, अब तक अगर आप इतना एफर्ट कर रहे थे तो सीएस एग्जीक्यूटिव इज गोइंग टू रिक्वायर सो मच ऑफ एफर्ट. यू हैव टू डबल योर एफर्ट्स. व्हाई? बिकॉज इसमें कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिसका अभी तक कभी पढ़ाई नहीं थी. नाउ यू टेल मी टैक्स. आपने टैक्स ये वर्ड बहुत बार सुना है पर कभी इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का पढ़ाई किया है? हैव यू एवर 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 स्टडीड दिस सब्जेक्ट अर्लियर? नो, दिस इज एब्सोल्युटली योर फर्स्ट टाइम. राइट सो
ऐसे कई कॉन्सेप्ट्स है, ऐसे कुछ यू नो रिक्वायरमेंट्स है, सब्जेक्ट्स है, कॉन्सेप्ट्स है जो आपको न्यूली इंट्रोड्यूस होंगे सीएस एग्जीक्यूटिव में। जैसे जैसे आप लाइफ में भी आगे बढ़ते जाएंगे और आपकी प्रोफेशनल लाइफ में भी आगे बढ़ते जाएंगे, कॉम्प्लिकेशंस एंड इंट्रिकसीज आर ओनली एंड ओनली एंड ओनली गोइंग टू इंक्रीज, राइट? दे आर नेवर गोइंग टू डिक्रीज। जस्ट रिमेंबर, आप याद करो आपके स्कूल के दिन, यू वर सो हैप्पी, बस उतना उतना स्कूल का पढ़ाई करो, घर आओ, क्लास जाओ, फिर रिलैक्स। Then you went to your high school. आपकी college life को याद करो, was it only limited to that? No, complications बढ़े। फिर आप professional, फिर आप CSEET का exam दिया, CSEET का exam दिया, फिर ये online exam, online पढ़ाई, फिर ये सब कुछ हुआ। अब क्या हुआ? CSEET clear किया नहीं कि CS executive आया। This as in how you advance in life, your hard work, your efforts, your dedication to your life has to increase. Has to multifold rather, okay? Yes, so my dear students, आपको पूरा दिलो जान लगा के, you know, पूरी concentration के साथ हम इस subject को एकदम अच्छे से पढ़ेंगे, okay? Now what I am sharing with you right here is very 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 important. जैसे जैसे हम ये subject पढ़ते जाएंगे, we are going to prepare a roadmap. क्या होगा इस roadmap में? Name of chapter कौन सा है? अटेंडेंस, क्या आपने पूरी सारी लेक्चर्स अटेंड किए हैं? सी अंडरस्टैंड, सेल्फ एग्जामिनेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब वो टाइम गया कि यू नो छड़ी लेके मम्मी पापा या यू नो योर ब्रदर सिस्टर और यू हैव अ मेंटर, योर टीचर्स आर नॉट गोइंग टू रन बिहाइंड यू। यू हैव टू सेल्फ एग्जामिन योर सेल्फ, सेल्फ अवेयरनेस, अपने खुद का सेल्फ अवेयरनेस होना जरूरी है, हमें खुद से करना है। वाई? बिकॉज अगर कल अगर आपको रिस्पेक्ट चाहिए तो आज आपको हार्डवर्क करना पड़ेगा। कोई भी चीज लाइफ में फ्री में नहीं मिलती, राइट? जिसने कभी गलती की नहीं उसने कभी कुछ नया सीखा नहीं, सीधी सी बात है, राइट? सो इट्स नॉट रॉन्ग टू मेक मिस्टेक्स, बट इट इज रॉन्ग टू नॉट ट्राई एट ऑल। इट इज रॉन्ग टू नॉट डू जस्टिस टू योर कैपेबिलिटीज, राइट? आई एम श्योर कि अगर आप सी एस एग्जीक्यूटिव तक पहुंचे हो तो आप में डेफिनेटली यू हैव सम कैपेबिलिटीज, यू हैव टू चैनलाइज देम, यू हैव टू रीबिल्ड देम, यू हैव टू ओनली फर्निश योर कैपेबिलिटीज एंड मूव अहेड इन लाइफ, ओके? यस, कम ऑन, फुल ट्रिगर के साथ हम लोग सेल्फ एग्जामिन करेंगे, सारी क्लासेस अटेंड करेंगे, रोज की रोज उन क्लासेस का रिविजन भी करेंगे जो बहुत जरूरी है, राइट? बहुत जरूरी है, नहीं तो बस सब कुछ इवेपोरेट हो जाएगा दिमाग से। रिविजन इज वेरी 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 नेसेसरी। आज इतने सालों के बाद भी, ओके, आफ्टर अराउंड 10 इयर्स ऑफ टीचिंग एक्सपीरियंस आल्सो, हम कोई भी क्लास लेने से पहले रिविजन लिए बिना कोई क्लास नहीं लेते, राइट? दिस इज द इम्पोर्टेंस। यू कैन नेवर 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 बी ओवर कॉन्फिडेंट, राइट? यू शुड नेवर बी ओवर कॉन्फिडेंट। भले ही आप कितने भी अच्छे से, कितने भी कॉन्सेंट्रेशन के साथ लेक्चर्स पढ़ो, सबसे इंपॉर्टेंट बात, लेक्चर्स पढ़ते वक्त यू हैव टू बी एब्सोल्युटली अपराइट एंड कंप्लीटली फोकस्ड। कीप अवे योर सेल फोन्स। अपने पेरेंट्स को कह दो कि आई एम बिल्डिंग माई ओन फ्यूचर, आई वॉन्ट टू बी द कंपनी सेक्रेटरी, ये मेरा सपना है, ये वक्त है कि मैं मेरे सपनों को पूरा करूं। Okay, nobody will be allowed to interfere in this future building of yours. Pure focus ke saath aap apne lectures attend karo, unka revision karo, and then hold the entire day is yours, right? In this the post COVID scenario, bahut sari cheeze online ho rahi hai, we want to save on our resources also, isliye hum online prefer karte hain. Agreed, go ahead, जिस हिसाब से changes आते हैं उस हिसाब से flow में हमें भी होना चाहिए, but remember, जितना हम लोग you know online करेंगे उतना ज़्यादा scope बढ़ जाता है, you know, to waste your time, try to channelize your time, utilize your time to the best, ये वक्त फिर नहीं आएगा, this time will never, never, never come back, okay? So make the best of your time, and to make the best of the time we are going to prepare a roadmap of what we actually are learning. कौन सा चैप्टर है, क्या हमने पूरे क्लासेस अटेंड किए हैं, क्या वो हम अटेंडेंस में लिखेंगे, कितने MCQs है अवेलेबल, कितने हैं उसमें से हमने सॉल्व कितने किए, और इसको अपडेट करते जाएंगे। हमारे टेस्ट मार्क्स, हमने जो भी टेस्ट कंडक्ट किए हैं हमने कितने मार्क्स स्कोर किए हैं, जो भी मैराथन सीरीज मैम ने प्रोवाइड करी है क्या वो आपने अटेंड करी है,
या वो पेंडिंग है, कितनी बार अटेंड करी है, ये सब हम लोग इस कॉलम्स में लिखेंगे। एंड हर बार जब आप पढ़ाई करने बैठोगे तो फर्स्ट पेज ऑफ योर नोटबुक शुड बी दिस रोड मैप। व्हाई? टू गिव यू एन अवेयरनेस कि आप क्या चाहते हो और आप क्या कर रहे हो। दिस इवैल्यूएशन इज पॉसिबल विद दिस रोड मैप। सो माय डियर स्टूडेंट्स, वी आर ऑल हियर टू प्रोवाइड आवर बेस्ट सर्विसेज टू यू, टू गिव आवर बेस्ट टू यू, बट लेने वाले की भी इच्छा होनी चाहिए। अंडरस्टैंडिंग? सो इट्स यू हु हैव टू एक्चुअली टेक व्हाट वी आर हियर टू गिव टू यू। ओके, सपोर्ट व्हाट विल बी प्रोवाइडेड बाय अस, डिटेल्ड नोट्स ऑफ पेपर फॉर सीएस एग्जीक्यूटिव टैक्स लॉस विल बी प्रोवाइडेड टू यू। इसके साथ साथ 5000 प्लस एमसीक्यूज की बुक भी हमारी अवेलेबल होगी आपको। क्वेश्चनेयर्स मिलेंगे, हैंड रिटन समरी चार्ट्स मिलेंगे, क्योंकि एग्जाम के पहले क्या आपको पूरे पूरे नोट्स पढ़ना पॉसिबल है? क्या आपको सारे एमसीक्यूज पढ़ना पॉसिबल है? नो। एमसीक्यूज आप कब सॉल्व कर पाओगे? जब आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो, राइट? जब आपने अच्छे से रिविजन करी हो। एग्जाम के पहले की रिविजन इज एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली मैंडेटरी एंड वेरी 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 इंपॉर्टेंट। तो आप कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा पढ़ाई कर सको, इसके लिए हम आपको हैंड रिटन समरी चार्ट्स भी प्रोवाइड करेंगे। ओके, नाउ व्हाट इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू? अपराइट एंड कंप्लीट फोकस, पूरे फोकस के साथ अगर आपने लेक्चर्स अटेंड किया तो आई एम श्योर कि आपको सेकेंड टाइम भी लेक्चर सुनने की जरूरत नहीं पड़ेगी। You have to be available there during the lectures with all your apparatus. Calculators should be present with you. Mobile pe calculation kiya? No. Just samjhiye, jis calculator pe aap start se practice karoge, wahi calculator aap exam pe leke jana. Aisa nahi hai ki exam se naya calculator leke aaye. No. Kyun? Kyunki ek calculator pe, you get used to using that particular calculator. Isse day one se apne paas apna calculator hona chahiye. Scientific calculators are not allowed in the examination. रजिस्टर, आपकी कंप्लीट फ्रेश रजिस्टर, ये कॉमन बुक, रफ बुक, ऐसा कोई कल्चर नहीं। एक पेज यहाँ लिख दिया, दो पेज वहां पे लिख दिया, नहीं। डू जस्टिस टू योर बुक्स। अगर आपके नोट्स कंप्लीट होंगे, अगर आपके नोट्स अच्छे होंगे, अच्छे से बनाए होंगे, तो ट्रस्ट मी 80% ऑफ योर सक्सेस इज गारंटीड राइट देयर। बिकॉज व्हेन यू आर सिस्टमैटिकली मेंटेनिंग, यू आर फोकसिंग, right? You are religiously doing that particular thing. And when you religiously do something, your mind, your body, your actions, everything follow each other. Okay? Yes, itna hi nahi. Carry multicolor pens, red, black, blue pens. Why? Taki hum important points achche se highlight kar sake. ओके, हमने जहां पे मिस्टेक करी है और मिस्टेक नहीं करनी चाहिए थी वो पार्ट हम हाईलाइट कर सके, एंड हाईलाइटर एज वेल। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट योर पेपर फोर ऑफ सीएस एग्जीक्यूटिव टैक्स लॉज। ओके, यस माय डियर स्टूडेंट्स, वी आर ऑल हियर टू प्रोवाइड आवर बेस्ट सर्विसेज टू यू, एंड व्हाई? बिकॉज माय स्टूडेंट्स डिजर्व द बेस्ट। Okay, to buy our entire series of CS Executive Paper 4 Tax Laws, you can visit our website www.bookmylectures.com. This BML app, BML, Book My Lectures app, is also available on Play Store, which you can download, and you can go through all our lectures and test series. Okay, we also have our YouTube channel, Logical Guruji, Book My Lectures, and you can, anytime, feel free to contact us. Now my number is not appearing on the screen, but let me tell you what is my, let me orally tell you my number. It is 97-697-44849. Feel free to contact us anytime. Okay, thank you very much, my dear students.